दोस्तों ये एक्सट्रीम साउंड का जो टेवेक्स वाला जो बताते हैं, ये वो बोर्ड है जिसका मैं टेस्ट कर रहा हूँ। जिसके नीचे एक आईसी लगाया हुआ है जो आप देख सकते हैं। एक उस पर नंबर इरेज कर दिया हुआ है आईसी का। नीचे से ऐसा है और ऊपर से तो उन्होंने वीडियो में सारा आपको दिखा दिया है, तो कोई सवाल नहीं देखने का, पूरा इस तरह से है। और दोस्तों ये इस पहला जो दिखता है वो ये उसका वॉल्यूम कंट्रोल है, ये ट्रबल है और ये गेन है। तो ये दोनों खोलते हैं तभी उसमें से आवाज़ आती है। मैंने सोचा ये वॉल्यूम होगा, ये ट्रबल और ये बेस होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। ये वॉल्यूम है, ये ट्रबल है और ये उसका दोनों का साथ में गेन है। जो ट्रू एक्स जो बताते हैं वो ये है। ये घुमाने से ट्रबल और बास दोनों साथ में घूमते हैं। तो दोस्तों ज़्यादा टाइम ना लेते हुए दोस्तों मैं पहले बिना कोई भी ये बोर्ड को यूज़ किए बिना डायरेक्ट साउंड जो सेलफोन से एम्पलीफायर में जाता है वो साउंड मैं आपको सुनाऊंगा। उसके बाद मैं दोस्तों आपको इसका साउंड सुनाऊंगा तो आपको फ़र्क महसूस हो जाएगा। डायरेक्ट ये साउंड नहीं सुनाऊंगा। तो दोस्तों उसके लिए मैंने ये 150 प्लस 150 वाट का एम्पलीफायर है जो बाईपास किया हुआ है, जिसमें ये वॉल्यूम वाली कुछ भी काम नहीं करता, सिर्फ डायरेक्ट एम्पलीफायर में साउंड जाता है और एम्पलीफायर से डायरेक्ट स्पीकर में जाता है। ऐसा है दोस्तों। तो अभी मैं उसमें सेम सॉन्ग जो जिसमें बजाने वाला हूँ, बास ट्रबल के बोर्ड में जो साउंड में बजाने वाला हूँ वो मैं आपको सुना के बता देता हूँ, जिससे आपको थोड़ा अंदाज़ा आ जाए कि ये साउंड में और ये लगाने से और बिना ये लगाने से क्या फ़र्क होता है, जो आपको पता लग जाएगा। तो दोस्तों पहले मैं ये बाईपास वाला साउंड आपको सुना रहा हूँ। अभी ये मैं बाईपास वाला चालू किया मैंने। दोस्तों आपने जो सुना वो डायरेक्ट एम्पलीफायर से साउंड सुना। अभी मैं ये जो बास ट्रबल वाला बोर्ड है एक्सट्रीम कंपनी का, उसके साथ में आपको सेम सॉन्ग सुनाऊंगा, जिससे आपको पता चले कि क्या डिफरेंस है, साउंड में क्या डिफरेंस आता है वो आपको पता चले। तो दोस्तों अभी मैंने पूरा उसके साथ ये कनेक्ट कर दिया है। ये सेलफोन का आवाज़ ये मैं उसमें दूंगा और इसका आवाज़ मैं डायरेक्ट ये एम्पलीफायर में दूंगा। अभी ये उसको मैं गेन करता हूँ। पहले मैं यहाँ से ये पूरा वॉल्यूम यहाँ से खोल देता हूँ। यहाँ से खोल दिया मैंने। अभी मैं यहाँ से उसको ऑन करूँगा। So
ये पूरा मैंने बंद कर दिया बेस ट्रबल। मैं उसको बढ़ा रहा हूँ यहाँ से। दोस्तों इस तरह से पूरा साउंड है। दोस्तों इस तरह से उसका साउंड था, अच्छा साउंड है, गेन करता है। वो बताते इस तरह से साउंड को ये गेन करता है। तो दोस्तों बस मुझे यही बताना था। जो पहले मैंने आपको सुनाया वो डायरेक्ट बिना बास ट्रबल के बोर्ड के था, उसके बाद सुनाया वो बास ट्रबल के बोर्ड वाला था। अगर आपको ये परचेज़ करना है तो हेडफोन लगा के, हेडफोन के साथ आप ध्यान से सुनिए, आपको सारा पता चल जाएगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो दोस्तों।